पूजा इधर आ, हाँ जी जीजू, एक मैजिक दिखाऊं? दिखाओ। ये ना राजू के मुंह पे जोर से फोड़ना है और वो ना बेहोश हो जाए। ऐसा थोड़ी ना होता है जीजू। अबे ट्राई करके तो देख। चलो ठीक है। राजू हाँ जी मैम। सुनो, अगर ये मैं तुम्हारे मुंह पे फोड़ूं तो तुम बेहोश हो जाओगे। अरे छोड़ो ना मैम, चलो फोड़ो। What's that shot?